सामान के मंथ में माचिस को सेव रखने के लिए बस एक चीज़ में माचिस को रखें और फिर कमाल देखें। तो इस कमाल को देखने के लिए चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह पाक के करम से बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, आमीन। तो नेक दुआ से आज की वीडियो शुरू करते हैं जी। तो आज जो है ना आप लोगों के लिए मज़ेदार सी टिप लेके आई है सावन के हवाला से। अच्छा, सावन का मंथ जब लगता है ना तो माचिस गीली-गीली लगती है, बच्चे जो चीज़ लेके आते हैं पापड़ वगैरह वो भी गीले-गीले लगते हैं, इनको कोई चीज़ खाने का मज़ा नहीं होता। तो स्पेशल ये जो वीडियो है ना माचिस के लिए, माचिस जो हमारे ख़राब हो जाती है। अच्छा, हम लोगों ने क्या करना है, माचिस को सेव करने के लिए चाय की जो पत्ती होती है, चाय वाली पत्ती वाले डब्बे में हम लोगों ने माचिस को रख देना है। इस तरह हमारी माचिस सेव रहेगी, खुश्क रहेगी, गीली नहीं होगी। तो जब भी हम माचिस को यूज़ करेंगे ये बआसानी हम इसको जो है ना यूज़ कर सकेंगे। ये हमारी मज़ेदार सी टिप आज की। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, अच्छे-अच्छे कमेंट करें। और अगर सब्सक्राइब किया हुआ है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरी वीडियो को फुल वॉच करें। जी, ये देखें यहाँ पे माचिस को जो है ना मैंने बआसानी जलाया है। अच्छा, ये तो शीशे का है ना मेरे पास, जिसमें मैंने चाय की पत्ती डाली हुई है। आप लोग कोई भी डब्बा ले सकते हैं, प्लास्टिक का हो, लोहे का हो, कोई भी हो, शीशे का हो, उसमें जो है ना हम अपनी माचिस रख सकते हैं। तो जी, ये थी मेरी आज की मज़ेदार सी टिप। आप लोगों ने लाज़मी मुझे कमेंट करके बताना है कि आप लोगों को मेरी टिप कैसी लगी। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, अगली रेसिपी में, अगले व्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। दुआ में याद रखिएगा मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली।